जो दिन जहाँ पिठा हो न हो कि काली पूजा पया डाके दिन आम घर मंडा पिठा निहाती हुए। आम बड़ बड़ुआ को डाकी सारिक मंडा पिठा खाइबा और घरे बहुत सारा बाण फुटिकी बहुत खुशी हो। किंतु बाहागर पर मु हैदराबाद पळै आसली जे एगुडा मो पूरा स्वप्न हो गला। आज दीपावली थिला सेति भाविली जाउची चाउल चुना करी सेतिर मंडा पिठा बनेबे और समस्त को खुआइबे। नडिया पूरा बनै दिले बढ़िया से तापर चाउल चुना को ग्राइंडिंग करी बढ़िया से जंतुणी करी पूरा जेमति के देकी मंडा पिठा तयारी करे सेमति कर भाविली खाली मंडा पिठा कले कोन मो झियोटा खाइबो। से मंडा पिठा बनै की चाउल सहित कोटिंग कर दिले और ताको सिजिया पई छाडी देले। के जानिथिबे जे कदम्ब फूल पिठा तयारी हुए मंडा पिठा सेमति। आधा लीटर पाखापाखि क्षीर को बढ़िया से गरम कर देती से कस्टर्ड पाउडर को भी ऐड कर देती। मीठा अनुसार चीनी पकई बढ़िया से ग्रेवी क्रीमी बनै देली। तापर से कस्टर्ड मलाई क्रीमीटा ठंडा हला भितर पिठा गुडा के मोर हे जाय। मलाई सहित पिठा गुडा सब रखी दे किछि समय फ्रिज रे रखी देथिल ठंडा हबा पई। आउ जेतेबेले समस्त को नहीं सर्व करथिले समस्त मन बहुत खुशी हो जाइतिला। कमेंट करी निहाती जणवे जे पिठाटा आपण मानको केमति लागला। तापर मु जाइतिले किछि होम डेकोरेशन करिया पई। विश यू ऑल हैप्पी दीपावली।